वेलकम बैक फ्रेंड ऑन माय यूट्यूब चैनल केमिस्ट्री सर अनीस कुमार आज़ाद। और आज की इस वीडियो लेक्चर में हम लोग जान रहे हैं मलेरिया के बारे में। जैसा कि आपने पिछले वीडियो देखा होगा तो उसमें जो है मैंने पार्ट 1 डाला था और उसी का ही आज पार्ट 2 मैं आपको बता रहा हूं। और इसमें हम लोग ने जाना था मलेरिया के बारे में कि मलेरिया कैसे फैलता है, इसका कौन लक्षण जिम्मेवार है और कैसे ये आरबीसी को डिस्टर्ब करता है, जिससे हम लोग को इसका विशिष्ट लक्षण क्या क्या है, ये सारे चीज़ों के बारे में हम लोग जानकारी प्राप्त किए थे। और इसी कड़ी में हम लोग आज इसके इतिहास के बारे में जानते हैं। क्योंकि मैंने बताया था कि पीडीएफ के माध्यम से मैं बता रहा हूँ, तो इसी में हम लोग चलते हैं इतिहास। तो इतिहास में हम लोग जानते हैं सर रोनाल्ड रास का यहाँ फिगर दिया हुआ है, तो इसके बारे में भी निश्चित रूप से इनका कुछ विशेष वर्णन होगा जिसके बारे में हम लोग जानते हैं। तो कह रहा है कि मलेरिया जो है मानव को 50,000 वर्षों से प्रभावित कर रहा है। सोचने वाली बात है कि मलेरिया जो है वो मानव को 50,000 वर्षों से प्रभावित कर रहा है। शायद यह सदैव से मनुष्य जाति पर परजीवी रहा है जी। और इसी बीच में मैं रोक कर एक बात आपको बताना चाहूँगा कि जैसे पूरे वर्ल्ड से जो है टीबी मुक्त करने का जो लक्ष्य रखा गया है वो 2030 है, और इंडिया से जो ट्यूबरकुलोसिस फ्री इंडिया का जो नारा दिया गया है टीबी मुक्त भारत का, वो 2025 है। इसी कड़ी में आपको ये भी जानना चाहिए कि जो मलेरिया जो है पूरे वर्ल्ड से मलेरिया को भगाने का जो मतलब कि मलेरिया मुक्त करना है, उसका टारगेट रखा गया है 2050। ये बहुत महत्वपूर्ण बात है जो आपको जानकारी नहीं होगा, इसे आपको जानना चाहिए कि पूरे वर्ल्ड से जो है मलेरिया फ्री करना है 2050 तक, जो कि बहुत बड़ा चैलेंज है। और इस पे रिस्पेक्ट में जो है अभी बहुत सा वैकेंसी आएगी ही आएगी, ठीक है ना। इसलिए आपको घबराना नहीं है और लगातार लगे रहना है। तो हम लोग जान रहे हैं इतिहास के बारे में, मलेरिया के इतिहास के बारे में। तो इसमें कहता है कि मलेरिया जो है मानव को 50,000 वर्षों से प्रभावित कर रहा है। शायद सदैव से मनुष्य जाति पर परजीवी रहा है। मतलब ये हमेशा से ही सोचिए 50,000 वर्षों से कर रहा है, मतलब ज्ञात में है कि 50,000 वर्षों से कर रहा है। तो ये बहुत ही गंभीर है। इस परजीवी के निकटवर्ती रिश्तेदार हमारे निकटवर्ती रिश्तेदारों में यानी चिंपांजी में रहते हैं। जब से इतिहास लिखा जा रहा तब से मलेरिया का वर्णन है। सोच लीजिए कितना पुराना रिश्ता है मलेरिया का। आगे है कि सबसे पुराना वर्णन चीन से 2700 ईसा पूर्व का मिलता है। मलेरिया शब्द की उत्पत्ति जो है मध्यकालीन इटालियन भाषा के शब्द माला एरिया से हुआ, जिसका अर्थ है बुरी हवा। इसे दलदली बुखार भी कहते हैं। बिल्कुल कपकपी होकर जब बुखार आता है उसको दलदली बुखार कहते हैं। अंग्रेजी में मार्स फीवर कहते हैं, या एग भी कहा जाता है, क्योंकि यह दलदली क्षेत्रों में व्यापक रूप से फैलता था। यही बात है, जल जमाव होगा जहाँ वहाँ पर तो होना ही होना है। इसके बाद है कि मलेरिया पर पहल गंभीर वैज्ञानिक अध्ययन 1880 में हुआ था। मतलब गंभीर वैज्ञानिक अध्ययन जो हुआ था मलेरिया पे वो 1880 में हुआ था, जब एक फ्रांसीसी सैन्य चिकित्सक, उन्हीं का नाम है चार्ल्स लुई अल्फोंस लेवरेन, ने अल्जीरिया में काम करते हुए पहली बार लाल रक्त कोशिका, जिसे आरबीसी बोलते हैं, रेड ब्लड सेल के अंदर परजीवी को देखा था। महत्वपूर्ण है कि मलेरिया पर पहल जो है वैज्ञानिक जो अध्ययन किए हैं उसमें जो है सबसे पहले नाम आता है फ्रांसीसी सैन्य चिकित्सक का, मतलब वो सेना में चिकित्सक थे, डॉक्टर थे, चार्ल्स लुई अल्फोंस लेवरेन का, जो अल्जीरिया में काम करते हुए पहली बार जो है लाल रक्त कोशिकाओं आरबीसी के अंदर परजीवी को देखा था। तब उसने यह प्रस्तावित किया कि मलेरिया रोग का कारण यह प्रोटोजोआ परजीवी है। इस तथा अन्य खोजों हेतु 1907 का चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार इनको दिया गया था। ये भी महत्वपूर्ण है, फ्रांसीसी सैन्य चिकित्सक चार्ल्स लुई अल्फोंस लेवरेन को। बहुत बढ़िया। आगे हम लोग देखते हैं, इस प्रोटोजोआ का नाम प्लाज्मोडियम इटालियन वैज्ञानिक एतोरे मार्चियाफावा तथा ओंजेले सेली ने रखा था। थोड़ा सा नाम है उटपटांग टाइप का लगता है, लेकिन इसे जानना ही होगा। तो इस प्रोटोजोआ का नाम जो है प्लाज्मोडियम इटालियन वैज्ञानिक एतोरो मार्चियाफावा तथा ओंजेलो सेली ने रखा था। इसके एक वर्ष बाद क्यूबाइक चिकित्सक कार्लोस पिनले ने पीत ज्वर का इलाज करते हुए पहली बार, पीत ज्वर भी आ रहा है, देखिए यहाँ पर पीत मतलब ज्वर है, ज्वर मतलब बुखार होता है, का इलाज करते हुए पहली बार यह दावा किया कि मच्छर रोग
को एक मनुष्य से दूसरे मनुष्य तक फैलते हैं, कि जो मच्छर जो रोग है वो एक मनुष्य से दूसरे मनुष्य तक फैलता है, ठीक है। किंतु इस अकाट्य रूप प्रमाणित करने का कार्य ब्रिटेन के सर डोनाल्ड रॉस, जिसका हम लोग ने फिगर ऊपर देखा था, सर डोनाल्ड रॉस ने सिकंदराबाद में काम करते हुए 1898 में किया था। और उन्होंने मच्छरों की विशेष जातियों से पक्षियों को कटाव कर उन मच्छरों की लार ग्रंथियों से परजीवी अलग करके दिखाया था जिन्हें उन्होंने संक्रमित पक्षियों में पाला था। इस कार्य हेतु उन्हें 1902 का चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार मिला था। किसको? तो ब्रिटेन के सर रोनाल्ड रॉस को। इसके बाद आगे देखते हैं कि बाद में भारतीय चिकित्सा सेवा से त्यागपत्र देकर रॉस ने नव स्थापित लिवरपूल स्कूल ऑफ ट्रॉपिकल मेडिसिन में कार्य किया तथा मिस्र, पनामा, यूनान तथा मॉरिशस जैसे कई देशों में मलेरिया नियंत्रण में कार्यों में योगदान किया था। बहुत अच्छा इनका योगदान रहा है सर रोनाल्ड रॉस का, जो ब्रिटेन के थे, और इनको जो है 1902 में चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार मिल चुका है। फिर आगे हम लोग देखते हैं कि फिनेल तथा रॉस की खोजों की पुष्टि वाल्टर यहाँ पर वाल्टर लिखा हुआ है, वाल्टर रीड की अध्यक्षता में एक चिकित्सीय बोर्ड ने 1900 में की। उनकी सलाहों का पालन विलियम सी गोर्गस ने पनामा नहर के निर्माण के समय किया। इसके चलते हजारों मजदूरों की जान बच सकी। वाह, कितना अच्छी पहल है। इन उपायों का प्रयोग भविष्य में इस बीमारी के विरुद्ध किया गया। मतलब इन उपायों का प्रयोग, जिस टाइप का ये प्रयोग किए उपाय का, उस टाइप के भविष्य में इस बीमारी के विरुद्ध किया गया। मलेरिया के विरुद्ध पहली प्रभावी उपचार सिनकोना वृक्ष की छाल से किया गया था। देखिए, यह क्वेश्चन आता भी है कंपटीशन में कि मलेरिया का पहला प्रभाव जो किससे उपचार किया था, सिनकोना वृक्ष की छाल से किया था, जिसमें कुनेन पाई जाती है। देखिए, बहुत अच्छा महत्वपूर्ण पॉइंट है कि मलेरिया के विरुद्ध पहला प्रभावी उपचार जो है सिनकोना वृक्ष की छाल से किया गया था, जिससे में जो है कुनेन पाई जाती है। यह वृक्ष जो है पेरू देश में एंडीज पर्वतों के ढलान पर उगता है। बहुत अच्छा, मतलब सिनकोना जो वृक्ष है वो कहाँ उगता है, तो पेरू देशों में एंडीज पर्वतों की ढलान पर उगता है। ठीक है। इस छाल का प्रयोग स्थानीय लोग लंबे समय से मलेरिया के विरुद्ध करते रहते थे। बहुत अच्छा। जीसुइट पादरियों ने करीब 1300 यहाँ इसको 1300 नहीं, इसको हम बोले 1640 इसको बोले, शुद्ध हिंदी लिखा हुआ यहाँ पर। जीसुइट पादरियों ने करीब 1640 ईस्वी में यह इलाज जो है यूरोप पहुँचा दिया, जहाँ यह बहुत लोकप्रिय हुआ। बहुत अच्छा, मतलब क्या चीज़ कहने का यहाँ पर सेंस है कि मलेरिया के विरुद्ध पहला प्रभावी उपचार जो है सिनकोना वृक्ष की छाल से किया गया था, जिसमें कुनेन पाई जाती है। ठीक, यह वृक्ष जो है पेरू देशों में एंडीज पर्वतों की ढलानों पर उगता है। यह भी बहुत महत्वपूर्ण है। इस छाल का प्रयोग जो है स्थानीय लोग लंबे समय से मलेरिया के विरुद्ध करते रहते हैं। जीसुइट पादरी जो थे, उन्होंने करीब 1640 ईस्वी में यह इलाज जो है यूरोप पहुंचा दिया। मतलब कुनेन की छाल से, जो सिनकोना के वृक्ष की छाल से, जिसमें कुनेन पाया जाता है, उससे पहुंचा दिया, जहाँ यह बहुत लोकप्रिय हुआ। ठीक है। परंतु छाल से कुनेन को 1820 तक अलग नहीं किया जा सका। यह कार्य अंततः फ्रांसीसी रसायनविदों पियरे जोसेफ पेलेतिये तथा जोसेफ बियानेमे कुवेंतु ने किया था। उन्होंने कुनेन को यह नाम दिया था। चलिए, ये भी महत्वपूर्ण है। आगे हम लोग देखते हैं कि 20वीं सदी के प्रारंभ में एंटीबायोटिक दवाओं के अभाव में उपदंश, मतलब उपदंश, जिसको सिफिलिस के रोगियों को जानबूझकर मलेरिया संक्रमित किया जाता था। इसके बाद कुनेन देने से मलेरिया और उपदेश दोनों काबू में जाते थे। अच्छा, ऐसा बात है। यद्यपि कुछ मरीजों की मृत्यु मलेरिया से हो सकती थी, उपदंश मतलब सिफिलिस से होने वाली निश्चित मृत्यु से यह नितांत बेहतर माना जाता था। यद्यपि मलेरिया परजीवी जो है के जीवन के रक्त चरण और मच्छर चरण का पता बहुत पहले लगा गया था। ठीक है। किंतु यह 1980 में जाकर पता लगा कि यह यकृत में छिपे रूप से मौजूद रह सकता है। अच्छा, इस खोज में यह गुत्थी सुलझी कि क्यों मलेरिया से उभरे मरीज वर्षों तक अचानक रोग से ग्रस्त हो जाते हैं। तो इस तरह से मतलब कि ये चला। इसके बाद है रोग का वितरण तथा प्रभाव। मतलब कि रोग का वितरण तथा प्रभाव में हम लोग देखेंगे कि मलेरिया जो है प्रतिवर्ष 40 से 90 करोड़ बुखार के मामलों का कारण बनता है। मतलब मलेरिया जो है
वो 40 से 90 करोड़ बुखार जो भी होते हैं, इतना लोगों को में बुखार का कारण बनता है। वही इनसे 10 से 30 लाख लोगों की मौतें हर साल होती है। बहुत ही गंभीर मामला है, जिसका अर्थ है मतलब कि 10 से 30 लाख लोग अगर हर साल मर रहे हैं तो इसका मतलब है कि प्रति 30 सेकंड में एक मौत हो रहा है। बहुत ही दर्दनाक। इनमें से ज़्यादातर 5 वर्षों से कम आयु वाले बच्चे होते हैं। ओह, वही गर्भवती महिलाएं भी इस रोग के प्रति संवेदनशील होती है। संक्रमण रोकने के प्रयास तथा इलाज करने के प्रयासों के हेतु होते हुए भी 1992 के बाद इसके मामलों में अभी तक कोई गिरावट नहीं है। सोचिए, इतना मतलब हम डेवलप करने के बाद भी कोई गिरावट नहीं आया है। यदि मलेरिया की वर्तमान प्रसार दर बनी रहे तो अगले 20 वर्षों में मृत्यु दर दोगुनी हो जा सकती है। ओह, मलेरिया के बारे में वास्तविक आंकड़े अनुपलब्ध हैं। ओह, मतलब एक अनुमान से ही इसको मतलब बताया जा रहा है, क्योंकि ज़्यादातर रोगी ग्रामीण इलाकों में रहते हैं, ना तो वो चिकित्सालय जाते हैं और ना उनके मामलों का लेखा जोखा रखा जाता है। इसका बहुत महत्वपूर्ण कारण ये भी है, मलेरिया और HIV का एक साथ संक्रमण होने से मृत्यु की संभावना बढ़ जाती है। अगर किसी व्यक्ति को अगर मलेरिया प्लस HIV दोनों है तो उसका मृत्यु का कारण ये हो सकता है। मलेरिया चूँकि HIV से अलग आयु वर्ग में होता है, इसलिए यह मेल HIV, TB या क्षय रोग के मेल से कम व्यापक और घातक होता है। यद्यपि ये दोनों रोग एक दूसरे के प्रसार को फैलने में योगदान देते हैं। मलेरिया से वायरल भार बढ़ जाता है, वही एड्स संक्रमण से व्यक्ति की प्रतिरोधक क्षमता कमजोर होने से रोग की चपेट में आता है। जाहिर सी बात है कि कोई भी व्यक्ति का जो है रोग प्रतिरोधक क्षमता अगर कमज़ोर हो जाएगा तो निश्चित रूप से जो है उसको ये क्या कहते हैं बीमारी पकड़ेगा। इसके बाद कहता है कि वर्तमान में मलेरिया जो है भूमध्य रेखा के दोनों तरफ विस्तृत क्षेत्रों में फैला हुआ है। इन क्षेत्रों में अफ्रीका जो है, एशिया तथा ज़्यादातर अफ्रीका आता है, लेकिन उनमें से सबसे ज़्यादा मौत लगभग 84 से 90% तक उप सहारा अफ्रीका में होती है। सबसे ज़्यादा वहाँ पर मामला है। मलेरिया का वितरण समझना थोड़ा जटिल है। मलेरिया प्रभावित तथा मलेरिया युक्त क्षेत्र प्रायः साथ साथ होता है। सूखे क्षेत्रों में इसका प्रसार का वर्षा की मात्रा से गहरा संबंध है। अच्छा। डेंगू बुखार के विपरीत यह शहरों की अपेक्षा गाँव में ज़्यादा फैलता है। अच्छा, मतलब कि मलेरिया जो है शहरों की अपेक्षा गाँव में ज़्यादा फैलता है। उदाहरणतः मतलब दिया हुआ है कि वियतनाम, लाओस और कंबोडिया के नगर मलेरिया मुक्त हैं। बताइए, ये सब जो है मलेरिया मुक्त हैं, जबकि इन देशों के गांव इससे पीड़ित हैं। अपवाद में स्वरूप में अफ्रीका में नगर ग्रामीण सभी क्षेत्र इससे ग्रस्त हैं, यद्यपि बड़े नगरों में खतरा कम रहता है। क्या कह रहा है कि 1960 के दशक के बाद से अभी इसके विश्व वितरण को मापा नहीं गया है। हाल ही में ब्रिटेन की वेलकम ट्रस्ट ने मलेरिया एटलस परियोजना को इस कार्य हेतु वित्तीय सहायता दी है, जिससे मलेरिया के वर्तमान तथा भविष्य के वितरण का बेहतर ढंग से अध्ययन किया जा सकेगा। थैंक यू वेरी मच।